أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج کا یہ خطبہ جمعہ جو میں ٹورانٹو اونٹیریو کینیڈا سے دے رہا ہوں, ٹورانٹو کے علاوہ کینیڈا کے تین اور شہروں میں بھی سنا جا رہا ہے, یعنی وینکوور, ایڈمنٹن اور کیلگری. اسی طرح یونائٹڈ اسٹیٹس کے پانچ شہروں میں یہ خطبہ براہ راست سنا جا رہا ہے, یعنی نیو یارک, واشنگٹن, شکاگو, ویلنگزبرہ اور نیو جرسی. اسی طرح دنیا کے دوسرے ممالک میں سے حسب سابق موریشس اور جاپان کے سوا کے علاوہ پیرس فرانس میں بھی اور ڈنمارک اور فرینکفورٹ جرمنی میں بھی. پیرس کی طرف سے یہ اطلاع مجھے ملی ہے کہ چونکہ آج وہاں خدام الحمدیہ کا سالانہ اجتماع ہو رہا ہے اور یہ فرانس کی تاریخ میں غالباً پہلا سالانہ اجتماع ہے, اس لیے انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ اس خطبے میں ان خدام کو مخاطب کرتے ہوئے ان کے لیے بھی حوصلہ افزائی کے کچھ الفاظ کہہ دوں. تو میں اپنی طرف سے بھی اور آپ سب کی طرف سے بھی جو یہاں اس خطبے میں شریک ہیں, خدام المجلس خدام الحمدیہ فرانس کے ہونے والے اجتماع پیرس میں جتنے احباب شامل ہیں, خب وہ خدام ہیں, انصار ہیں, خواتین ہیں یا بچے ہیں, سب کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو ہر لحاظ سے کامیاب بنائے, اور یہ اجتماع تو دو تین دن میں ختم ہو جائے گا مگر اس کی برکتیں اور فوائد ہمیشہ جاری رکھے. اب میں اصل مضمون کی طرف آتا ہوں. ایک لمبے عرصے سے نماز سے متعلق خطبات کا ایک سلسلہ دے رہا ہوں جس میں سورہ فاتحہ سے نماز میں استفادہ کرنے سے متعلق مختلف خطبات دیے ہیں. آخری خطبہ اس مضمون پر تھا کہ نماز میں جب ہم اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم کہتے ہیں تو وہ خدا کے پاک بندے جن پر خدا نے انعام فرمایا ان کے رستے پر چلنے کی دعا مانگتے ہیں. اس لحاظ سے ہم پر ضروری ہے کہ اس سفر کو آسان کرنے کے لیے انہی لوگوں کی دعائیں مانگیں جن کی قبولیت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ان پر احسانات فرمائے. بس آخری خطبہ جو امریکہ میں اس موضوع پر تھا اس میں منم علیہ گروہ کی دعاؤں میں سے آخری دعاؤں پر میں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا تھا. اس دعا کا اگلا حصہ ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین.
ऐ हमारे रब, हमें उस रास्ते पर न चलाना जिस पर वो इंसान चलते रहे जो तेरे गज़ब का निशाना बने, या वो लोग चले जिन्होंने कुछ अरसा सिरात मुस्तकीम पर चल कर उस सिरात मुस्तकीम को छोड़ दिया, मुस्तकीम को छोड़ दिया और भटक गए। कुरान करीम से के मुतालिया से पता चलता है कि ये लोग भी बाज़ दुआएं किया करते थे, और जैसे मुन्नम अलैहिम गुरोह की दुआएं कुरान करीम में दर्ज हैं, मगजूब और दौलीन की दुआएं भी दर्ज हैं। बस ज़रूरी है कि हम उन दुआओं से बचें और उन दुआओं की रूह से बचें जो कुरान करीम में हमारे लिए इबरत के तौर पर महफूज की गई है। तो इस पहलू से आज का खुतबा इसी मौजू पर होगा। अल्लाह ताला फरमाता है, वमिनन्नासे मन यकूलो रब्बना आतिना फिद दुनिया व मालहू फिल आखिरत मिन खलाक, कि बाज़ इंसानों में से ऐसे भी हैं जो ये दुआ करते हैं कि ऐ खुदा हमें इस दुनिया की हसना अता फरमा। ये वो लोग हैं जिनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। इस दुआ का पस मंज़र ये है कि हज का ज़िक्र करते हुए अल्लाह ताला फरमाता है, फ़ैदा क़द्वैतुम मनासिककुम फ़ज़कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाकुम औ अशद्दु ज़िक्रा, कि जब तुम हज के मनासिक अदा कर चुको यानी इबादात पूरी कर चुको, तो फिर अल्लाह ताला को इस तरह याद करो जिस तरह तुम अपने आबाओ अजदाद को याद किया करते हो, बल्कि उससे भी बहुत बढ़कर। उसके बाद फरमाता है कि बाज़ उनमें से ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हमें दुनिया की अच्छी चीज़ें अता फरमा। सवाल ये है कि इसका हज के मज़मून से क्या ताल्लुक़ है? वो ताल्लुक़ ये है कि वो इंसान जो इस दुनिया का हो चुका हो और दुनिया ही के लिए जीता हो, दुनिया ही के लिए मरता हो, वो जब इबादत के मेराज पर भी पहुंचता है तो उसकी दुआ दुनिया तलबी की दुआ ही होती है। बस फरमाया कि ये ना समझो कि हज में जो लोग मेरे करीब आए, जो अपने इबादत के मेयार को पहुंचे, वो सब के सब ऐसे हैं जो मेरी तमन्ना लेकर आए थे। कुछ बदनसीब उनमें से ऐसे भी हैं जो दुनिया की आरजुएँ लेकर ये जान जोखों का सफ़र इख्तियार करने वाले थे, और आखिर पर जब वो खाना काबा का तवाफ़ करते रहे तो मुझसे दुनिया ही मांगते रहे। फरमाया, मैं उनको दुनिया दूंगा लेकिन फिर आखिरत में उनके लिए कोई हिस्सा नहीं होगा। यहाँ जो सज़ा का पहलू है वो इस वजह से है कि इबादत में जब एक इंसान मेराज को पहुँचता है तो खुदा करीब आ चुका होता है। उस वक्त खुदा को ना मांगना और दुनिया की तरफ झुक जाना ये ज़ाहिर करता है कि वो बिल आखिर दुनिया ही की इबादत करते हैं। बस दुनिया मांगना मना नहीं है, मगर जिस पस मंज़र में दुनिया मांगने का नक्शा बयान हुआ है उससे पता चलता है कि वहाँ जाकर वो लोग अपने अंदरूने को नंगा कर देते हैं। बस खुदा बेहतर जानता है कि कितने लखूखा हज करने वाले हैं जो दुनिया तलबी की तमन्ना लिए हुए हज करते हैं। लेकिन यहाँ इस मज़मून का ताल्लुक सिर्फ हज ही से नहीं बल्कि हर इबादत से है। इसके बाद अल्लाह ताला नसीहतन फरमाता है, वमिन्हुम मन यकूल रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरत हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। लेकिन कुछ ऐसे बंदे भी हैं जो ये कहते हैं कि ऐ खुदा हमें दुनिया की अच्छी चीज़ें भी अता फरमा लेकिन आखिरत की अच्छी चीज़ें भी अता फरमा और हमें आग के अज़ाब से बचा। जिसका मतलब ये है कि दुनिया की चीज़ें हमें अपनी तरफ इस तरह मायल ना कर लें कि हम उनके नतीजे में तुझे भूल जाएं और बिलआख़िर आग के अज़ाब का सज़ावार ठहरें। बस दुनिया की अच्छी बातें तलब करते हुए साथ एहतियातन ये दुआ भी सिखा दी गई कि वो बातें भी तुम्हें मिलेंगी और आखिरत की अच्छी चीज़ें भी मिलेंगी, मगर याद रखना कि दुनिया की अच्छी चीज़ों में गुम ना जाना,
क्योंकि इसके नतीजे में फिर भी ये ख़तरा रहेगा कि तुम खुदा के अजाब के सजावार ठहरो। एक दूसरी दुआ, ये दुआ जो है ये सूरह अल बकरा आयत 202 से ली गई थी। एक दूसरी मखज़ूब और दुआलीन की दुआ यह है जो सूरह निसा की आयत 78 और 89 से ली गई है। इसमें वो ये दुआ करते हैं, वक़ालु रब्बना लिमा कतबता अलैना अल-क़िताल लौला अख़रतना इला अजलिन क़रीब कुल मताउ दुनिया क़लील वल आख़िरतु खैरु लिमन इत्तक़ा वला तुज़लमून फ़तीला। इसका तर्जमा ये है कि वो कहते हैं कि ऐ हमारे रब, तूने क्यों हम पर क़िताल इतना जल्दी फ़र्ज़ कर दिया? काश तूने इसे कुछ मुद्दत के लिए टाल दिया होता। उनसे कह दे कि दुनिया की ज़िंदगी तो एक आर्जी फ़ायदे की जगह है और बाकी रहने वाली भलाई आखिरत ही में है, और तुम में से कोई इतना भी जुल्म नहीं किया जाएगा जितना खजूर की गुठरी के अंदर लकीर होती है। इस दुआ का पस मंज़र यह है, अल्लाह ताला फरमाता है, अलम तरा इलल लज़ीना क़ील लहुम कुफ़ू अयदियकुम व अक़ीमुस सलात व आतुज़ ज़कात, कि क्या तुमने उन लोगों का हाल नहीं देखा जिनको अल्लाह ताला ये फरमाता था कि तुम लोगों से अपने हाथ को रोके रखो, व अक़ीमुस सलात व आतुज़ ज़कात, और नमाज क़ायम करो और ज़कात अदा करो। यहाँ ऐसे लोगों का नक्शा खींचा गया है जिन पर यकतरफा जुल्म हो रहे हैं, और उस जुल्म के दौर में वो बढ़ बढ़ कर बातें करते हैं और कहते हैं कि हमें क्यों इजाज़त नहीं दी जाती कि हम अपना दिफा करें, हमें क्यों इजाज़त नहीं दी जाती कि हम भी जवाबी हमले करें। और इस मिजाज के लोग जैसे पहले ज़मानों में पाए जाते थे, इस ज़माने में भी पाए जाते हैं। पाकिस्तान में जो अहमदियों पर एक लंबा इब्तला का दौर गुज़रा है, उसमें मुझसे भी ऐसे मुतालबे हुए हैं और बाज़ खतूत के ज़रिए भी बड़े बड़े एहतजाज मिलते हैं कि हमें मौका दें, हम भी जवाबी कार्रवाई करें, जिस तरह वो हम पर जुल्म करते हैं हम उसका बदला उनसे उतारें। लेकिन उनको हमेशा मैं सब्र की तलखीन करता हूँ। बस कुरान करीम फरमाता है कि अल्लाह ताला बाज़ दफ़ा मोमिनों को जवाबी हमले की इजाज़त नहीं देता, और ये नसीहत फरमाता है कि अपने हाथ रोके रखो और सब्र से काम लो, दुआ के ज़रिए और ज़कात के ज़रिए नेक कामों में ख़र्च करके तस्कीन कल्ब हासिल करो। लेकिन वो लोग जब बिलाखिर जहाद फ़र्ज़ कर दिया जाता है तो उस वक्त उनका मिजाज बिल्कुल उलट जाता है। वो जो पहले बढ़ बढ़ कर बातें करते थे और कहते थे कि हमें मौका दिया जाए हम जवाबी कार्रवाई करेंगे, उनकी ये कैफियत हो जाती है कि कहते हैं रब्बना लिमा कतबता अलैनल क़िताल लौला अख़रतना इला अजलिन क़रीब, ऐ खुदा इतनी जल्दी तूने जहाद फ़र्ज़ कर दिया, अभी तो हमें ताकत ही कोई नहीं आई, काश कुछ और मुद्दत के लिए इस फ़र्ज़ियत जहाद को टाल दिया होता। वल आख़िरत खैरु कुल मताउ दुनिया क़लील, उनसे कह दे कि तुम दुनिया में चंद दिन और भी रह जाओगे तो बिलाखिर ये दुनिया आर्जी है और इस दुनिया के फ़ायदे भी चंद दिनों के फ़ायदे हैं, जो बाकी रहने वाली हसनात हैं वो तो आखिरत है। बस चंद दिन के इस जहाद के टालने से तुम्हें क्या फ़र्क पड़ेगा। बहरहाल ये जो दुआ है ये उससे पहले की एक कैफियत से ताल्लुक़ रखती है जो खोखली कैफियत है, और वो मोमिनों को धोखा देने वाली बात होती है। आमतौर पर ऐसे लोग जो बढ़ बढ़ कर बातें करते हैं वक्त आने पर हमेशा बुजदिली दिखाया करते हैं। फिर एक तीसरी दुआ है सूरह, ये दुआ थी सूरह निसा की, मैं बयान कर चुका हूँ। सूरह अनाम 28-31 मौजूब अलहम की ये दुआ है, वलौ तरा इज़ वक़िफ़ु वलन नारे फ़क़ालू या लैतना नुरद्दो
वलानुकज़्ज़िबा बिआयात रब्बिना व नकूना मिनल मोमिनीन। काश तू देखता उन लोगों को जो आग के सामने पेश किए जाएंगे, यानी मरने के बाद उनको अजाब, उनका अजाब उनको दिखाई देने लगेगा। फ़कालू या लैतना नुरद्दो वला नुकज़्ज़िबा बिआयात रब्बिना, काश ऐसा हो कि हमें वापस लौटा दिया जाए, तब हम हरगिज़ अपने खुदा की, अपने रब की आयात की तकज़ीब नहीं करेंगे। वनकूना मिनल मोमिनीन, और हम यकीनन मोमिनों में से हो जाएंगे। अल्लाह ताला फरमाता है, कुल बदालहुम मा कानू युखफूना मिन क़ब्ल वलौ रुद्दू लआदू लिमा नुहू अन्हु वइन्नहुम लकाज़िबून। बल बदालहुम मा कानू युखफूना मिन क़ब्ल, उनकी वो सूरत हाल, वो हकीकत ज़ाहिर हो चुकी है जो इससे पहले वो छुपाया करते थे, लेकिन अगर वो दोबारा लौटा दिए जाएं, तो हमेशा वही करेंगे, फिर भी वही करेंगे जिससे उनको मना किया जाता था या मना किया जाता है। और इस दावे में वो झूठे हैं कि अगर हमें एक और मोहलत दी जाए तो हम इस मोहलत से इस्तफादा करते हुए खुदा ताला की आयात की तस्दीक करेंगे और खुदा के अहकाम की मुताबिक करेंगे। ये एक नफ्सियाती नुक्ता है और इसका फ़ैसला दरअसल इस दुनिया में हो चुका होता है। खुदा ताला का ये कहना कि अगर उनको दोबारा लौटाया जाए तो वही करेंगे, ये महज एक दावा नहीं बल्कि इसका सबूत इन लोगों की ज़िंदगियों से बारहा मिलता है। हर वो शख्स जो अपने गुनाह के नतीजे में अपनी पादाश अमल का मुंह देखने लगता है और समझता है कि उसकी सज़ा करीब आ गई है, हमेशा यही कहता है कि अगर ये बात टल जाए, अगर इस दफ़ा मैं ना पकड़ा जाऊं तो मैं तौबा कर लूँगा। और जब मुश्किल टल जाती है, जब इब्तला दूर हो जाता है, तो फिर दोबारा वही हरकतें करता है। ऐसे तालिब इल्म आपने देखे होंगे और मैं ज़ाती तजर्बे के तौर पर भी जानता हूँ कि जब इम्तिहान सर पर आ जाया करता था तो हम बहुत तौबा किया करते थे कि अगली दफ़ा जब हो नए साल तरक्की करेंगे तो फिर शुरू से ही किताबें अच्छी तरह संभाल कर रखेंगे, खूब पढ़ेंगे मेहनत के साथ, इस दफ़ा किसी तरह ये बला टल जाए। और ऐसे तलबा जो ये बातें करते हैं, जब भी बला टलती है दोबारा फिर बिल्कुल वैसे ही हो जाते हैं। दुनिया के इम्तिहानों में तो कोई ऐसी बात नहीं, मगर जब खुदा के हुजूर ऐसे वादे किए जाएं और बार बार पहली हालत की तरफ रुजू किया जाए, तो फिर क़यामत के दिन खुदा ताला का यह जवाब देखें कैसा बरहक है कि तुम वही तो हो जो पहले इसी किस्म की बातें किया करते थे। आज अगर हम ये अज़ाब टाल दें और तुम्हें वापस लौटा दें तो हम तुम्हें बताते हैं कि फिर दोबारा तुम वही हरकतें करोगे जो इससे पहले करते चले आए हो। बस ऐसी बातें करना जब पकड़ का वक्त आ जाए और इम्तिहान का वक्त ख़त्म हो जाए बिल्कुल बेमानी और लग बातें हैं। ऐसी दुआ से इस्तिग़फ़ार और इसके मौक़े से इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। सूरह अनाम की एक दुआ है 129 और 130 आयात में, इसमें अल्लाह ताला फरमाता है, वक़ाला औलियाओहुम मिनल इंस रब्बनस्तमता बादुना बिबादिन व बलगना अजलनल्लज़ी अजलतलना क़ालन नारु मथ्वाकुम खालिदीन फ़ीहा इल्ला माशाअल्लाह इन रब्बका हकीमुन अलीम। फरमाता है, योम युहशरुहुम जमीया, योम याहशरुहुम, अल्लाह ताला उनको इकट्ठा फरमाएगा, योम याहशरुहुम जमीया, जब अल्लाह ताला उन सबको इकट्ठा करेगा, या माशर अल जिन्ने कद इस्तकसर तुम मिनल इंस, ए जिन्नों में से सरदारों और बड़े लोगों, तुमने अवामुन नास का खूब इस्तेहसाल किया है। वकाल औलियाहुम
मिनल इन से अवामुन्नास में से जो बड़े लोग हैं यहाँ वो अर्ज करें, वो खुदा के हजूर अर्ज करेंगे, रब्बना स्तमता बादुना बेबादिन, ए खुदा हम में से बाद ने बाज का इस्तेसाल किया है, वह बलगना अजलना लजी अजल तलना, यहाँ तक के वो मुद्दत जो तूने हमारे लिए मुकर्रर फरमा रखी थी वो पूरी हुई। कालन नारो मथवाकुम खालिदीन फीहा, अल्लाह ताला फरमाएगा आग तुम्हारा ठिकाना है, तुम उसमें लंबे अरसे तक रहोगे, इल्ला माशा अल्लाह, सिवाय इसके कि अल्लाह उस बला को टालने का फैसला फरमा ले। इन्ना रब्बा का हकीमुन अलीम, अल्लाह ताला बहुत हिकमतों वाला और बहुत जानने वाला है। इन आयात में बज़ाहिर दुआ पेश नहीं की गई, मगर एक ऐसी हालत बयान की गई है जिसके नतीजे में हालत अपनी हालत खुदा के हजूर पेश करने वाले रहम की तमन्ना करते हैं। ये दुआ जो अजाब के सामने हाजिर होने के बाद बाज़ लोग करेंगे, निस्बतन ज़्यादा मुतालिया की मोहताज है, ताकि आपको मालूम हो कि यहाँ जिन से क्या मुराद है, इनसे क्या मुराद है और क्या बात पेश की जा रही है। पहली बात तो यह है, फरमाया या माशर जिन ने कदिस तकसर तुम मिनस, ए जिन्नो तुमने लोगों में से अवामुन्नास में से अक्सर से नाजायज़ फ़ायदे उठाए हैं। सवाल यह है कि अगर जिन वो मखलूक है जिसके मुतल्लिक अवामुन्नास में मशहूर है और ख़ास तौर पर मुल्ला लोग मशहूर करते रहते हैं कि ये इंसानों से हटकर एक ऐसी मखलूक है जो हमें नज़र नहीं आती, उसके मुतल्लिक कब हम इंसान के सामने ये बात आई है, कब इंसानी तजर्बे में ये बात आई है कि उन फर्जी जिन्नों ने भारी तादाद में इंसानों से फ़ायदा उठाया हो और उनको अपना ग़ुलाम बना लिया हो। कोई इत्तफाक़ से कहीं कोई ऐसा मरीज़ मिलता है जिसके मुतल्लिक ये बयान किया जाता है कि उस पर जिन चढ़ गया और उसने उसको काबू कर लिया, बस यहाँ लाजमन जिन से मुराद कुछ और है और वही माना है जो जमात अहमदिया की तफासीर में हमें मिलते हैं, यानी जिन से मुराद बड़े लोग हैं। और जब खुदा जिन और इंस का ज़िक्र फरमाता है एक दूसरे के मुकाबले रख कर, तो इससे हमेशा मुराद कैपिटलिस्ट और प्रोलेट्रियाट यानी अवामुन्नास और बुर्जुआ लोग हैं एक दूसरे के मुकाबले पर, यानी कैपिटलिस्ट के मुकाबले पर बुर्जुआ के मुताबिक मुकाबले पर प्रोलेट्रियट जो बड़ी बड़ी इस्तेसाली ताकतें हैं, मसलन मगरबी ताकतें कैपिटलिस्ट, इनके मुकाबले पर इश्तराकी ताकतें, और बड़े आदमियों के मुकाबले पर छोटे गरीब बेकस अवाम, ये मुकाबला हमेशा किया जाता है जिन और इंस के ज़रिए। और इसको मद्देनज़र रखते हुए आप लफ्ज़ इस्तेसाल का ज़िक्र यहाँ खूब अच्छी तरह समझ सकते हैं। हमेशा इश्तराकियत की तरफ से यही आवाज़ उठाई गई है कि मगरबी कैपिटलिस्ट ताकतें इस्तेसाली ताकतें हैं, और साइंटिफिक सोशलिज्म की बुनियाद ही इस बात पर है कि बाज़ लोग बाज़ गुरबा का इस्तेसाल करते हैं और उसके रद्द अमल के तौर पर एक इश्तराकी निज़ाम वजूद में आया। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि एक ऐसा वक्त आएगा कि हम बड़े लोगों को मुखातिब करते हुए कहेंगे कदिस तकसर तुम मिनल इनसे, तुमने अवामी ताकतों को ज़ेर कर लिया है और उनसे बहुत से इस्तेफादे किए हैं, ऐसे इस्तेफादे जो इस्तेसाल कहलाते हैं, जो जायज़ नहीं हैं। ये एक दौर तो वो था जो जंग अजीम से पहले का दौर था जबकि इश्तराकी निज़ाम मुकाबल पर उभरा नहीं था, और उस वक्त एक ही कैपिटलिस्ट निज़ाम था जो सारी दुनिया को ज़ेर किए हुए था। एक अब वो दौर है जिसमें हम दाखिल हो रहे हैं, इसमें फिर कैपिटलिस्टिक निज़ाम अकेला रह गया है
और अक्सर अवामी निज़ाम को इसने ज़ेरे मिनकार कर लिया है, अपनी लुगाम के नीचे ले लिया है। वकाल और याहुमिन से रब्बनस्तम ताबादुना बेबादिन, ये ज़िक्र चल रहा है क़्यामत के दिन इन दोनों ग्रोहों को सजा दी जाएगी। ये पस मंज़र है इस आयत का। उस वक्त खुदा ताला फरमाता है कि वो लोग जो अवामुन नास हैं वो ये अर्ज़ करेंगे कि ऐ खुदा, ये लोग गालिब थे और ताकतवर थे, इन्होंने हमारा इस्तेहसाल किया और उस इस्तेहसाल के नतीजे में हमसे बदियां सरजद हुईं, हम इनके पीछे चल पड़े और इस मामले में हम मजबूर थे। इसके जवाब में अल्लाह ताला फरमाता है कालन नारु मत्फाकुम खालिदीन फीहा इल्ला माशाअल्लाह, कि कोई ऐसी मजबूरी नहीं है जिसके नतीजे में इंसान खुदा को छोड़ दे और राह रास्ते हट जाए। इसलिए अगर दुनिया में तुम्हारा इन्होंने इस्तेहसाल किया तो उसका ये नतीजा निकालना गलत है कि तुम गुनाहों पर मजबूर हो गए और सिरात मुस्तकीम छोड़ने पर मजबूर हो गए, इसलिए ये उज़र कबूल नहीं होगा। ये दुआ हमें तंबीह, ये यानी उनकी गुमराहों की ये दुआ हमारे लिए एक इबरत है। बहुत से ऐसे लोग जो ये समझते हैं कि हम चूंकि बड़े लोगों के ताबे हैं, उनके हाथों मजबूर हैं, इसलिए हम अपनी गुनाहों की पादाश नहीं देखेंगे, हम अपने गुनाहों की सज़ा नहीं पाएंगे कि हम तो मजबूर थे, अल्लाह ताला इस उज़र को रद्द फरमा रहा है और फरमाता है कि हर इंसान अपना खुद ज़िम्मेदार है। अगर किसी बड़े आदमी के पीछे लगकर तुम बदी करोगे तो ये कहना काफ़ी नहीं होगा कि हम बड़े आदमी के असर के नीचे मजबूर थे। एक दुआ सूरह आराफ की 12-19 है, यानी दुआ तो आयत 15, 16, 17 में और 18 में दर्ज है, लेकिन आयात जो दर्ज हैं यहाँ ये 12-19 हैं। दुआ ये है काल अनजिरनी इला योम युबथून, ये शैतान की दुआ है। अब अंदाज़ा करें कि दुआओं का मज़मून कितना फैला हुआ है। नेमतों की दुआएं करने वालों में सरे फहरिस्त हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, फिर फरिश्ते हैं, फिर खुदा के दीगर अंबिया और नेक लोग हर किस्म के, और मगज़ूब और दालीन की दुआएं करने वालों में सरे फहरिस्त शैतान है, उसकी दुआ भी महफूज फरमा ली गई और बताया गया कि तुम्हें किस शैतान से वास्ता है, कौन सी दुआ तुम्हें नहीं मांगनी चाहिए और जिस किस्म के शर से तुम्हें वास्ता पड़ेगा उसकी कैफियत क्या है, वो अपने लिए खुदा से क्या मांग बैठा है, और अल्लाह ताला एक मुद्दत के लिए उसकी ये दुआ कबूल भी फरमा चुका है। इसलिए हमें बहुत ही खुले लफ्ज़ों में मुतनब्बे फरमा दिया गया है। फरमाया शैतान ने कहा अनज़िरनी इला यौम युबअथून, ऐ खुदा मुझे उस दिन तक मोहलत दे दे जिस दिन सब लोग दोबारा उठा कर तेरे हजूर हाजिर किए जाएंगे। قال انك من المنظرين, फरमाया हाँ तुझे मोहलत दी जाती है। तो बाज़ दफ़ा बद दुआ भी कबूल हो जाती है, और ये कहना कि हमने फलां दुआ मांगी और कबूल हो गई सिर्फ यही काफ़ी नहीं है, अगर बद दुआ कबूल हो तो बहुत बड़ी लानत है, अगर नेक दुआएं कबूल हों तो फिर कुर्बत का निशान है, ना कि बद दुआओं का कबूल हो जाना। और बद दुआओं के कबूल होने की भी बाज़ हिकमतें हैं। बहरहाल खुदा ने वहीं फरमा दिया कि हाँ तुझे छुट्टी है। काला फबिमा अग़वैतनी ला क़ुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, उसने कहा अच्छा अगर मुझे इजाज़त है तो मैं बताता हूँ कि मैं क्या करूँगा, चूँकि तूने मुझे गुमराह करार दे दिया है और साथ ही इजाज़त दे दी है कि मैं तेरे बंदों को भटकाऊं, इसलिए काला फबिमा अग़वैतनी ला क़ुदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम, मैं सिरात मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा और हर वो शख्स जो सिरात मुस्तकीम से गुज़र रहा होगा उसको भटकाने की कोशिश करूंगा।
तो अब देखें जब हम दुआ करते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम तो ये काफ़ी नहीं है, तभी इसके बाद ये तशरीह आती है सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दाल्लीन। रास्ता तो सीधा है मगर उस सीधे रास्ते पर भटकाने वाले लोग भी बैठे हुए हैं, वसवसे पैदा करने वाले भी बैठे हुए हैं, तरह तरह के उज़र तराश कर ये समझाने वाले भी बैठे हैं कि ये कर लो तो कोई हर्ज नहीं, वो कर लो तो कोई हर्ज नहीं, इतनी सी बात से क्या होता है। तो सिराते मुस्तकीम पर जगह जगह उसी तरह ये शैतान बैठे हुए हैं जिस तरह बाज़ दफ़ा ईदगाह की तरफ जाते हुए बैठे फ़कीर मिलते हैं रस्ते में बैठे हुए, और तरह तरह के बहाने बनाकर ये इंसान को भटकाने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला ने ये राज हम पर खोल दिया है, अगर ये छुपा रहता तो हमारा धोखा खाना शायद कोई उज़र रखता, लेकिन ये सब कुछ बयान होने के बाद हमारा फिर आंखें खोलकर धोखा खाना ये हमारे गुनाहों की शिद्दत को बढ़ा देता है। कहता है फिर मैं क्या करूँगा, थुम्मल आतियन्नहुम मिन बैन एदीहिम व मिन खल्फहिम, मैं फिर उनके आगे से भी आऊँगा और पीछे से भी आऊँगा, यानी पीछा ही नहीं छोड़ूंगा, सिर्फ रास्ते पर बैठा नहीं रहूँगा बल्कि साथ साथ भागूँगा। और मैंने देखा है बचपन में ऐसे फ़कीर बड़ा तंग किया करते थे, जिनको अगर कुछ ना दो तो आगे भी होते थे पीछे भी होते थे, रास्ते रोकते थे, पीछे से दामन पकड़ते थे और लोगों का पीछा छोड़ते नहीं थे जब तक उनको कुछ मिल ना जाए। तो खुदा ने शैतान का भी वैसा ही नक्शा खींचा है कि सिरात मुस्तकीम पर बैठा नहीं रहेगा, साथ साथ दौड़ेगा और कभी सामने से आके कोई बात करेगा, कभी पीछे से आके कान में कुछ फूंकेगा और मजबूर करेगा कि तुम उसकी बात मानकर सिरात मुस्तकीम से हट जाओ और ठोकर खा जाओ। वमिन खल्फहिम वान अयमानहिम वान शमाइलहिम, फिर कभी वो दाईं तरफ से भी आएगा और कभी बाईं तरफ से भी आएगा। दाईं तरफ से मुराद ये है कि दीन पर हमले करेगा खुले खुले, और बाईं तरफ से मुराद ये है कि दुनिया की लालचें देगा, क्योंकि बाईं तरफ दुनिया का निशान है और दाईं तरफ दीन का निशान है। गर्ज़ के हर तरह से वो मुसीबत मुश्किलों में मुबतला कर देगा। वला तजदो अक्सरहुम शाकिरीन, यानी शैतान ये बता रहा है कि मैं ये करूँगा, मैं यूँ भी करूँगा यूँ भी करूँगा और पीछा नहीं छोड़ूंगा, यहाँ तक कि मैं तुझे बता देता हूँ कि तू उनमें से अक्सर लोगों को शुक्र गुजार नहीं पाएगा। قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لاملأن جهنم منكم اجمعين, खुदा ने फरमाया कि ऐ शैतान तू मेरे दरबार से बाहर निकल जा, तेरी हमेशा मजम्मत की जाएगी और तू दरगाह से रांधा हुआ है, बस जो भी तेरी पैरवी करेगा उसका भी वैसे ही हाल होगा और मैं तुम सब से जहन्नम को भर दूंगा। यहाँ एक बहुत ही पते की बात शैतान ने बयान कर दी जिससे मोमिन को फ़ायदा उठाना चाहिए। जिस तरह लुकमान से किसी ने पूछा था कि तूने हिकमत की बातें किससे सीखी, उसने जवाब दिया कि बेवकूफ़ों से, तो बाज़ दफ़ा शैतान से भी कोई ऐसी बात निकल जाती है जिससे मोमिन फ़ायदा उठा लेता है। अव्वल तो उसका सारा बयान खुदा ने रिकॉर्ड कर दिया और हमारे सामने रख दिया कि ये बातें हैं जिनके मुतालिक मैं उसको इजाज़त दे बैठा हूँ। दूसरा बात यह है उसने आखिरी नतीजा ये निकाला है ला तजदहुम अक्सरहुम शाकिरीन कि ऐ खुदा तू उनमें से अक्सर को शुक्र गुज़ार नहीं देखेगा, जिसका मतलब यह है कि शुक्र गुज़ार इंसान ठोकर नहीं खा सकता। कोई ऐसा शख्स जो एहसान मंद हो और उसके अंदर एहसान मंदी का जज्बा पाया जाता हो और उसके दिल में किसी मोहसिन के एहसानात का एहसास रहे, वो शख्स इस तरह हद से नहीं गुजर सकता कि मोहसिन के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करे। बाज़ इंसान ऐसे हैं जो एहसान नाफरामोश होते हैं, उनसे आप सारी उम्र एहसान का सलूक करें, ज़रा सा मुंह मोड़ें तो वो उसके नतीजे में आपके मुखालिफ हो जाते हैं, बाज़ आपको गज़ंद पहुँचाने की कोशिश भी करते हैं।
एक फारसी का शेर इस मज़मून का बहुत ही अच्छा है। उसमें बताया गया है कि देखो, एक बाज़ इंसान ऐसे हैं, बाज़ कुत्ता एक ऐसा जानवर है कि तुम उसको एक दफ़ा रोटी का टुकड़ा डाल दो, फिर उसको 100 दफ़ा मारो, लेकिन वो तुम पर हमला नहीं करेगा। लेकिन बाज़ इंसान ऐसे बदनसीब हैं कि उनको 100 दफ़ा रोटी डालो, एक दफ़ा उनसे मुंह मोड़ लो तो वो तुम पे भौंकने लगते हैं और तुम्हारे ख़िलाफ़ हो जाते हैं और तुमसे बदले उतारने की कोशिश करते हैं। तो शैतान ने बहुत पते की बात कही है, तभी खुदा ने इसको महफूज कर लिया और हमें शैतान से बचने की राह सिखा दी। वो शख्स जो एहसानात के नतीजे में ज़ेरे बार हो जाता है, उसके लिए मुमकिन ही नहीं होता कि अपने मोहसिन के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करे। बस वो इंसान जो चारों तरफ से आगे और पीछे, दाएं और बाएं से अल्लाह ताला के एहसानात से घिरा हुआ है, उसके ऊपर भी एहसानात हैं, उसके नीचे भी एहसानात हैं, अल्लाह ताला ये तवज्जो दिला रहा है कि शैतान ऐसे शख्स पर हमला नहीं कर सकता जो उन एहसानात को हमेशा पेश नज़र रखने वाला है। क्योंकि शैतान कहता है मैं दाईं तरफ से भी हमला आवर हूँगा, दाईं तरफ से भी अल्लाह ताला के एहसानात का एहसास उसका दिफा कर रहा होगा। वो कहता है मैं सामने से आऊँगा, सामने से भी अल्लाह ताला के एहसानात का एहसास उसका दिफा कर रहा होगा। इसी तरह आगे पीछे दाएं बाएं हर तरफ अल्लाह ताला के एहसानात इंसान को घेरे हुए हैं, और एक एहसान मंद होने वाला दिल कभी भी इसके नतीजे में शैतान के हमले का निशाना नहीं बन सकता। तो शैतान ने पते की बात ये कही कि मैं नाशुक्रों पर हमले करूँगा और जितने नाशुक्र हैं वो मेरे ग़ुलाम बन जाएंगे। और ये बात दुरुस्त है, गुनाह का आगाज़ नाशुक्री से होता है और इसका अंजाम वही है जिसका कुरान करीम में बयान फरमाया गया कि फिर तुम सब से मैं जहन्नम को भर दूंगा। एक दूसरी जगह इस मज़मून को इस तरह बयान फरमाया है कि जो मेरे अब्द हैं उन पर तू गालिब नहीं आ सकेगा, जो चाहे कर ले। और अब्द से मुराद वही है कि जो एहसान मंद लोग हैं, जो खुदा ताला के एहसानात को याद रख के उसके ग़ुलाम हो जाते हैं। एक और दुआ है सूरह आराफ में, 38-40 आयात हैं ये, इनमें दुआ वाला हिस्सा ये है। قَالَتْ فُلُوفِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِكُمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ مِنَ النَّارِ فِي النَّارِ كُلَّمَا دَخَلَتْ أُمَّةٌ لَعَنَتْ أُخْتَهَا حَتَّى إِذَا ادَّارَكُوا فِيهَا جَمِيعًا قَالَتْ أُخْرَاهُمْ لِأُولَاهُمْ رَبَّنَا هَؤُلَاءِ أَضَلُّونَا فَآتِهِمْ عَذَابًا ضِعْفًا مِنَ النَّارِ قَالَ لِكُلٍّ ضِعْفٌ वलाकिन ला तालमून। फरमाया कि जब एक उम्मत, एक कौम, एक बाज़गिरोह जब नए दाखिल होंगे जहन्नम में, तो अल्लाह ताला फरमाएगा कालत खुलू फी उममिन कद खलत मिन कब्लिकुम, कि ऐ लोगो तुम अपने ही जैसी एक और उम्मत के मुकाम में दाखिल हो जाओ। तुमसे पहले भी कुछ ऐसे लोग गुजरे थे जो तुम्हारे जैसे अमाल किया करते थे, उनका जो ठिकाना है वही तुम्हारा ठिकाना है। यानी खुदा दुनिया में मुख्तलिफ ज़मानों में आने वाले इंसानों से नाइंसाफ़ी नहीं करेगा। जिन अमाल के नतीजे में पुराने ज़मानों में बाज़ लोग किसी ख़ास अंजाम को पहुँचे, वैसे अमाल करने वाले खा जब भी आएंगे बिलाखिर उनका भी वही मकाम होगा। फरमाया इज़्ज़त कुल्लमा दखलत उम्मतुन लानत उख्तहा, और इस हाल में वो लोग दाखिल हुआ करेंगे कि जब भी कोई लोग दाखिल होंगे तो अपने जैसों पर लानत भेजेंगे। जिस तरह मोमिन जब जन्नत में दाखिल होंगे तो सलाम कहा करेंगे, उसी तरह जहन्नम में जाने वाले अपने साथियों पर लानत भेजेंगे। हत्ता इज़्ज़दारकू फीहा जमीया, यहाँ तक कि जब सब वो इकट्ठे हो जाएंगे। कालत उख़राहुम लिउलाहुम,
उस वक्त बाद में आने वाले अपने पहले आने वालों के मुतल्लिक अपने रब से ये अर्ज़ करेंगे, क्या खुदा ये वो शैतान लोग हैं जिनके पीछे चलकर हमने अपना दीन भी गवाया, अपनी दुनिया भी गवाई। ये वो बदबخت हैं जिनको हमने अपना इमाम बना लिया था, बस इनको दोहरा अजाब दे। और ये भी एक ख़ास गुनाहगार की फितरत का इजहार है। एक मोमिन तो ये दुआ करता है कि ऐ खुदा बख्श दे, माफ़ कर दे, और जो शैतान सिफत लोग हैं उनको मज़ा और ही तरह आता है। उनको अगर अपनी बख्शिश में मज़ा नहीं तो दूसरे के ज़्यादा अजाब में मज़ा है। अपनी दुनिया की ज़िंदगियों में भी उनका यही तरीक़ा हुआ करता था कि किसी की दुख को देखकर उनको सुकून मिलता था। तो जहन्नम में जाकर भी उनका मिजाज नहीं बदलेगा। वो ये नहीं कहेंगे कि ऐ खुदा इन बदबख्तों ने हमें गुमराह किया, इसलिए हमें माफ़ कर, हमसे रहम का सलूक फरमा। वो कहेंगे अच्छा फिर इनके दोहरे अजाब का मज़ा हमें चखा। अल्लाह ताला उसके जवाब में फरमाएगा लिकुल इन दैफुन, देखो दोनों के लिए दोहरा ही अजाब है। बला कि ला तालमून, लेकिन तुम इस बात को समझते नहीं। दोनों के लिए दोहरा अजाब क्यों है? एक दूसरे के लिए गुमराही का मूजिब बना और एक ने गुमराही इख्तियार की। सवाल यह है कि इसका ये जवाब क्यों दिया गया कि दोनों के लिए दोहरा अजाब है लेकिन तुम नहीं जानते? उसकी वजह यह है कि हर वो शख्स जो किसी की पैरवी करते हुए एक बुरा नमूना पेश करता है, वो महज किसी बुरे नमूने के पीछे चलने वाला नहीं बल्कि आइंदा आने वाली नस्लों के लिए ख़ुद भी वो ठोकर का सामान बन जाता है। तो कोई ये नहीं कह सकता कि हमने इनकी पैरवी की इसलिए इनको दोहरा अजाब दिया जाए। अल्लाह ताला फरमाता है तुम तो पैरवी करके अब मेरे हुजूर हाजिर हो गए लेकिन तुम नहीं जानते कि तुमने कितने बदनमूने पीछे छोड़े हैं और कितनी आने वाली नस्लों के गुमराही के सामान पैदा किए हैं। इसलिए जिस दलील से तुम कहते हो कि उनको दोहरे अजाब में मुबतला फरमा, वही दलील तुम्हारे दोहरे अजाब का भी मुतालबा करती है। बस अल्लाह ताला हरगिज़ जुल्म करने वाला नहीं, और खुदा ताला जब गुमराहों और मगजूबों से बातें करता है तो बज़ाहिर ये मालूम होता है कि दो टोक जवाब दे दिया, कोई दलील नहीं। लेकिन जब आप गहरी नज़र से देखें तो खुदा के दो टोक जवाब में गहरी हिकमत कार फरमा होती है और बहुत ही पुरशौकत और पुरहिकमत कलाम है। चुनाचे ये बात सुनकर फिर खुदा फरमाता है वकालत उलाहुम लिउखराहुम फमा काना लकुम अलैना मिन फ़ज़लिन फ़ज़ूकुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकसिबून, कि देख लिया तुमने तुम्हें हम पर कोई फजीलत नहीं दी गई, तुमसे कोई गैर मामूली सलूक नहीं किया जाएगा, अब आओ मिलकर हम उस अज़ाब को चखें जो हमने भी कमाया था और जो तुमने भी कमाया है। सूरह अल अनफाल आयत 31 ता 34 में से एक आयत में ये दुआ है व इज़ क़ालुल्लाहुम्मा इन काना हाज़ा हुवल हक़ मिन इंदिना फ़अम्तिर अलैना हिजारतम मिन समाए अवेतना बे अज़ाबिन अलीम मिन इंदिक इंदिना नहीं व इज़ क़ालुल्लाहुम्मा इन काना हाज़ा हुवल हक़ मिन इंदिक فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، کہ بعض ایسے بدبخت لوگ ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین میں سے، کیونکہ ان کا ذکر ہو رہا ہے، جو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے اللہ اگر واقعی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حق پر ہیں اور تو نے ان کو حق عطا کیا ہے، یہ حق تیری طرف سے ہے، فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ، تو ہم پر پھر آسمان سے پتھروں کی بارش نازل فرما، اَوْئِتْنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، یا ہمیں بہت ہی دردناک عذاب دے۔ یہ دعا کفار مکہ کی دعا ہے اور روایات سے پتہ چلتا ہے کہ ابو جہل نے یہ دعا کی تھی اور یہ کہا تھا کہ جس بندے کا میں انکار کر بیٹھا ہوں مجھے اتنا یقین ہے کہ یہ جھوٹا ہے کہ میں بڑی دلیری کے ساتھ تجھے مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ اے خدا
अगर तूने इसको सच अता किया है तो फिर आसमान से बेशक मुझ पर पत्थरों की बारिश नाजिल फरमा और जो भी दर्दनाक अजाब हो सकता है हमें पहुँचे। एक दफ़ा एक बदवी ने एक बनू उबास के खलीफा को ये ताना दिया कि तुम लोग जो कुरैश मक्का बनकर अपनी फजीलतों के किस्से सुनाते रहते हो, खुदा ने हम पर तुम्हारा हाल खोल दिया है, तुम बड़े ही बेवकूफ़ लोग हो और कुरान करीम ने तुम्हारी बेवकूफ़ी पर हमेशा के लिए गवाही दे दी है। उसने ताजुब से पूछा कि कौन सी गवाही है। उसने कहा तुम में से सबसे बड़ा साहिब हिकमत अबुल हकम ही था जिसको खुदा ने बाद में अबू जहल करार दिया, और अबुल हकम का हाल ये था कि खुदा से उसने ये दुआ की कि ए खुदा, अगर मोहम्मद मुस्तफ़ा को तूने हक अता फरमाया है तो फिर हम पर पत्थरों की बारिश फरमा। तो बड़ा पागल आदमी था, उसको ये कहना चाहिए था कि ए खुदा, अगर हक है तो हमें तौफीक अता फरमा कि हम इस हक को कबूल कर लें। ये कहना चाहिए था कि अगर ये झूठा है तो हम पर पत्थरों की अगर झूठा है तो हमें तौफीक दे कि हम इसको ना माने, लेकिन अगर हक है तो फिर हम पर रहमत नाजिल फरमा और हमें तौफीक अता फरमा। ये दुआ मांग बैठा कि अगर हक है तो हम पर पत्थरों की बारिश नाजिल फरमा। लेकिन ये जो अबू जहल की फितरत है ये हर ज़माने में दोहराई जाती है। बाज़ लोग हमने देखे हैं ये कहते हैं कि अगर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के मुतलिक खुदा उतर के आसमान से हमें कहे कि ये सच्चा है तब भी हम नहीं मानेंगे। तो ये जो फितरत है बगावत की, ये शैतानी फितरत है, और खुदा आसमान से ख़ुद उतर के कहे कि ये सच्चा है तो हम नहीं मानेंगे, ये कोई फर्जी बात नहीं है। बल्कि इससे पहले जो शैतान का मुकालमा गुजर चुका है उसमें ये बात खुलकर साबित हो चुकी है। शैतान जानता था कि खुदा हक है, और शैतान जानता था कि खुदा ने आदम को हक करार दिया है, और उसके बावजूद वो देखो कैसी बड़बड़ के बातें करता है और कहता है खुदा मैं फिर भी नहीं मानूंगा, और तू मुझे मोहलत दे ताकि क़यामत तक मैं इन लोगों के रस्ते पर बैठूं। इस दुआ से ये मामला भी समझ आ गया कि शैतान किन लोगों के भेस में इन रस्तों पर बैठा करता है। हर नबी के दौर में, जैसे आदम के दौर में एक शैतान ने खुदा से यह मुकालमा किया, अमलन ऐसे इबलीस पैदा होते रहते हैं जो बैने यही बात कहते हैं कि ऐ खुदा तूने हमें बता दिया तब भी हम नहीं मानेंगे। और आदम की कहानी हर दौर में दोहराई जाती है। बस इन मग़ज़ूब की दुआओं से और जो मुकालमा इन्होंने खुदा से किया हमारे लिए हमेशा के लिए बड़ी गहरी नसीहतें हैं। अल्लाह ताला हमें इनसे इस्तफादे की तौफीक बख्शे। सूरह यूनुस आयत 22 था 24 की एक दुआ है जो मग़ज़ूब अलैहिम की तरफ मंसूब है। मग़ज़ूब अलैहिम का मज़मून तो है लेकिन ये ज़रा मज़मून में छुपा हुआ मज़मून है, लिपटा हुआ। फरमाता है हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम फिल बर्र वल बहर, वही खुदा है जो तुम्हें खुश्कियों और समंदरों में सफ़रों पर ले जाता है और सफ़र की सहूलतें तुम्हें अता फरमाता है। हत्ता इज़ा कुंतुम फिल फुल्के, यहाँ तक कि जब तुम कश्तियों में सवार होते हो, व जरैना बहिम बेरीहिन तय्यबतिन, और वो कश्तियाँ ठंडी खुशगवार हवाओं के साथ उनको लेकर सफ़र पर रवाना होती हैं, व फरेहु बिहा, और वो उससे बहुत खुश हो जाते हैं, जात हारीहुन आसिफुन, तो अचानक क्या देखते हैं कि हवा में तेज़ी आ जाती है और तुनक हवाएं चलने लगती हैं, व जाहुमुल मौज मिन कुल्ल मकानिन, और हर तरफ से मौज दर मौज तूफ़ान उठ खड़े होते हैं, हर तरफ से मौजें उनको घेर लेती हैं, वज़न्नू अन्नहुम ओही तबहिम, और वो समझ लेते हैं कि अब हम इन मौजों के घेरे में आ चुके हैं, दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, वो उस वक्त पूरे इखलास के साथ अपने दीन को सच्चा करार देते हुए खुदा से ये अर्ज़ करते हैं लइन अनजैतना मिन हाज़िही लनकूनन मिन शाकिरीन, ऐ खुदा अगर इस बार इस मुसीबत से तू हमें निजात बख्श दे तो हम यकीनन तेरे शुक्रगुजार बंदे बन जाएंगे। फलम्मा अनजाहुम
इज़ाहुम यबगून फिल अर्द बगैर हक। फिर जब अल्लाह ताला उनको निजात बख्श देता है तो वो दुनिया में उसी तरह बगावत करते फिरते हैं नाहक जिस तरह पहले किया करते थे और खुदा के मासूम बंदों को सताते हैं। या अय्युहन नासु इन्नमा बगयुकुम अला अन्फुसिकुम मताउल हयात दुनिया थुम्मा इलैना मरजिउकुम फनुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। कि ऐ लोगो सुन लो कि तुम्हारी बगावत बिलाखिर तुम्हारे ही खिलाफ होगी। मताउल हयात दुनिया फमताउल हयात दुनिया और ये जो नफ़े की बातें करते हो ये तो आर्जी दुनिया का नफ़ा है। बिल आखिर तुम हमारी तरफ लौट कर लाए ले आने वाले हो और तब खुदा तुम्हें बताएगा, तब हम फनुनब्बेकुम तब हम तुम्हें बताएंगे कि तुम्हारे आमाल की क्या हकीकत थी। इसमें इस दुआ में मग़ज़ूबे अलैहिम की दुआ मैंने इसलिए कहा है कि बिल आखिर ये लोग अपने वादों से टल जाते हैं और हट जाते हैं, मगर मुसीबत के वक्त की ये दुआ बज़ाते ख़ुद मग़ज़ूबे अलैहिम की दुआ नहीं, इसीलिए मैंने कहा कि ये लिपटी हुई सी दुआ है। हर वो शख्स जो नेक हो या बद हो जब मुसीबत में मुबतला होता है तो इसी किस्म की दुआएँ किया करता है, लेकिन बाद उनमें ऐसे हैं जो मग़ज़ूब भी हैं, जो झूठे हैं, धोखा देने वाले हैं, खुदा से वादे करते हैं और फिर उन वादों से हट जाते हैं। उन लोगों के मुतल्लिक अल्लाह ताला फरमाता है कि हम ऐसे लोगों की भी दुआ कबूल कर लिया करते हैं। बस यहाँ ये मज़मून समझाने की खातिर मैं ये दुआ आपके सामने रख रहा हूँ कि ऐसी दुआ जो मुसीबत के वक्त की जाए बाज़ दफ़ा वो इस शिद्दत के साथ दिल से उठती है कि अल्लाह ताला उस पर गवाही देता है कि मुखलिस के दीन के खुलूस के साथ वो दुआ की गई थी। वाकईतन दिल की कैफियत यही होती है और चूंकि वो कैफियत ऐसी है जिसको खुदा ताला रद्द नहीं फरमाया करता, इसलिए इस इल्म के बावजूद कि ये कैफियत बदल जाएगी उस वक्ती कैफियत पर एहसान फरमाते हुए उस दुआ को कबूल कर लेता है। बस बाज़ लोग जो ये समझते हैं कि हम बद भी हैं तब भी हमारी दुआएं तो कबूल हो ही जाती हैं, उनको धोखे में मुबतला नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला इतना रहम करने फरमाने वाला है कि जब एक इंसान एक इस्तरार की हालत में दुआ करता है और वक्ती तौर पर मुखलिस होता है तो अल्लाह ताला की रहमत उसको रद्द नहीं कर सकती। ये मज़मून आपने अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी देखा होगा, बाज़ लोग बार बार शरारत करते हैं लेकिन जब पकड़े जाएं तो वाकई ऐसी आजिज़ी की कैफियत इख्तियार कर लेते हैं, उनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, वो थर थर कांपते हैं, पाँव को झुक झुक के हाथ लगाते हैं, कहते खुदा के लिए इस दफ़ा माफ़ कर दो, आइंदा हम नहीं ऐसा करेंगे। अगर पता भी हो आपको कि आइंदा फिर भी करेंगे, वो आजिज़ी और उनकी सारी की कैफियत ऐसी होती है कि एक शरीफ इंसान उसको रद्द नहीं कर सकता। बस अगर एक आम इंसान भी इस इल्हा से मुतासर हो जाता है, इस आजिज़ी से मुतासर हो जाता है तो खुदा तो बहुत ज़्यादा गफूर रहीम है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह को इल्म नहीं। खुदा ताला खूब जानता है कि फिर यही हरकतें करेंगे, लेकिन साथ ही बयान फरमा दिया कि आखिर हमारे पास आना है, हमें पता है कि भाग के तो कहीं जाएंगे नहीं, क्योंकि अंजाम बिलाखिर मेरे पास होना है, इसलिए मुझे इससे फ़र्क ही कोई नहीं पड़ता, चाहे मैं 10 दफ़ा माफ़ करूँ, 1000 दफ़ा माफ़ करूँ, चूँकि मुझ तक पहुँचने वाले हैं इसलिए आखिरी फ़ैसला मैं क़यामत के दिन करूँगा जब सब के अमाल मेरे हुज़ूर पेश किए जाएंगे। चूँकि वक्त ज़्यादा हो रहा है इसलिए एक दुआ के बाद मैं आज का खुतबा ख़त्म कर दूँगा। एक दुआ के ज़िक्र के बाद फरमाता है, व जावज़ ना बे बनी इसराइल अल बहरा फातबाहुम फिरौनु व जुनूदुहु बगियम व दुआ हत्ता इज़ा अदरकहुल ग़र्क़ु क़ाला आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन आल आना व क़द असैता क़ब्लु व कुंत मिनल मुफ़सिदीन। फरमाता है कि जब हमने बनी इसराइल को समंदर के पार उतार दिया
और फिरौन ने उन अपने लश्करों के साथ उसकी पैरवी की और बगावत की बातें करते हुए और दुश्मनी के इरादे लेकर उनके पीछे चल पड़ा। यहाँ तक कि जब उसको उसके गर्क होने का वक्त आ पहुँचा, उस वक्त उसने ये दुआ की, ला इलाहा इल्ला इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल, मैं गवाही देता हूँ कि बनू इसराइल जिस खुदा पर ईमान लाए हैं उस खुदा के सिवा और कोई खुदा नहीं है। वह आना मिनल मुस्लिमीन, और मैं मुसलमान होता हूँ। तब खुदा ने फरमाया, आल आना, क्या अब जबकि तेरे गर्क होने का वक्त आ पहुँचा है? वक़द असायता, और तू इससे पहले सारी उम्र नाफरमानी में गुजार चुका है। वकुंता मिनल मुफ्सिदीन, और तू हमेशा फसाद करने वालों में से रहा। इस दुआ के बयान के बाद अल्लाह ताला फरमाता है, हमने इस दुआ को भी मशरूत रंग में कबूल कर लिया, ये जानते हुए कि इस वक्त आखिरी लम्हे में उसको दुआ का कोई हक नहीं था। उसकी सारी उम्र बदियों में गुजरी, सारी उम्र बगावत में कटी, अब जबकि मौत सर पर आ खड़ी हुई बल्कि डूब रहा है, उन लम्हों में वो जो दुआ करता है उसकी कोई हैसियत नहीं। लेकिन इसके बावजूद बाज़ दफ़ा उस दुआ में एक शिद्दत ऐसी इस्तरार की पैदा हो जाती है कि खुदा उसको भी कबूल फरमा लेता है, लेकिन किसी हिकमत के ताबे। फरमाया, हमने उसको ये जवाब दिया, आल आलान आलान, क्या अब इस वक्त? फिर फरमाता है, फल यौमन नजी का बे बदने का, चलें हम तेरे बदन को निजात बख्श देंगे, क्योंकि रूह के खौफ से तो तूने तौबा नहीं की थी, बदन का खौफ दरपेश है तो तौबा कर रहा है, इसलिए इस आखिरी तौबा में रूह को तो नहीं बचाऊंगा, लेकिन तेरे बदन को ज़रूर बचा लूँगा। किस लिए? इसलिए ले तकूना ले मन खल्फा का आया, ताकि तू अपने बाद में आने वालों के लिए एक इबरत का निशान बन जाए। वइन्ना कसीरन मिन नास अन आयातिना लगाफिलून, और दुनिया में अक्सर ऐसे लोग हैं जो हमारे निशानात से गाफिल हैं। इस आयत से मुख्तलिफ मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ नताइज निकाले हैं। अदरकहुल गर्का के मज़मून में वो ये समझते हैं, ये बयान फरमाया गया है कि खुदा ने जब वो गर्क हो रहा था तो उस वक्त की ये दुआ थी, इसलिए खुदा ने सिर्फ बदन को बचाया यानी लाश को बचाया और फिरौन को नहीं बचाया। वो समझते हैं रूह के मुकाबले पर लाश से मुराद ये है कि वो जिंदाना रखा गया और उसकी दुआ ये इस रंग में कबूल हुई कि उसका बदन बाद में बाकी रहेगा। मेरे दिल में हमेशा इस बारे में तरद्दुद रहा है इस तफसीर में। उसकी वजह यह है कि फराइन मिस्र की लाशें तो वैसे ही महफूज की जाती थीं, इसलिए खुदा ने क्या दुआ सुनी उसकी? वो तो दस्तूर था अहले मिस्र का, अपने फिरौन की लाश को ढूंढ कर जब वो पानी उतरा होगा तो उन्होंने ज़रूर उसकी मम्मी बना ली होगी। तो अल्लाह ताला जो फरमाता है कि हम तेरे बदन को महफूज रखेंगे, उससे मुराद उसकी ज़िंदगी समेत बदन है, और ये नतीजा निकालना पड़ेगा कि रूह नहीं बचेगी, यानी जब वो क़यामत के दिन पेश होगा तो उस वक्त गुनहगारों और मुजरमों के तौर पर ही पेश होगा। लेकिन चूंकि उसने आर्जी ज़िंदगी की खातिर दुआ मांगी है और रूहानी ज़िंदगी की खातिर नहीं मांगी, इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है कि तुझे हम आर्जी ज़िंदगी अता कर देंगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, 50 साल ठहरो 100 साल ठहरो, लेकिन बिल आखिर इसके नतीजे में तुझे माफ़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो गुनाह तू सरज़द हो चुके हैं आखिरी दम तक उनसे तूने तौबा ना की थी। इस मज़मून की रोशनी में मेरे जहन पर हमेशा यही असर रहा कि फिरौन के मुतलिक जस्तजू करूँ कि वाक़ियातन उससे क्या हुआ। चुनांचे कुछ अर्सा पहले इंग्लिस्तान में एक इंसाइक्लोपीडिया ऐसा मेरे हाथ आया जिसमें तफसील से इस फिरौन का ज़िक्र था, यानी रैमसिस II, और मुझे ये मालूम करके बड़ा ताज्जुब हुआ कि वो इस वाक़िया के बाद 50-60 साल तक ज़िंदा रहा है, बहुत छोटी उम्र, बल्कि उससे भी ज़्यादा, क्योंकि उसने वो 90 साल की उम्र उसने पाई।
और बहुत छोटी उम्र में उसका बाप फौत हो गया, जिसके ज़माने में अक्सर हज़रत मूसा की ज़िंदगी का अक्सर हिस्सा उसके बाप के ज़माने में कटा है, जो और मिजाज का था। उसकी मौत के बाद ये नौजवान था जब ये बादशाह बना है, और चूंकि ये हज़रत मूसा से पहले से ही हसद करता था और जानता था कि ये बनी इसराइल का एक लड़का हमारे दरबार में, हमारे बादशाह के घर में पल रहा है, उसकी वजह से उसके दिल में हसद था, तो ज़ाती इंतकाम की खातिर भी इसने बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार की। जब ये वाक़या हुआ होगा, जिस वक्त भी हुआ है, उस वक्त हज़रत मूसा अपनी बड़ी उम्र को पहुँच चुके थे और ये शख्स अभी बिल्कुल नौजवान था। अगर ये उस वक्त गर्क हो जाता, वाक़ियतन डूब कर मर चुका होता, तो इसकी जो लाश मम्मी की हुई मिलती वो नौजवानी की लाश होनी चाहिए थी। इसकी जो लाश दरियाफ्त हुई है वो एक 90 साल इंसान की लाश है, जिससे पता चलता है कि लाजमन अल्लाह ताला ने इसको जब बदन की निजात का वादा फरमाया तो मुराद था दुनियावी ज़िंदगी की निजात का वादा है, खाली बदन को रखने का तो कोई मतलब नहीं है। और फरमाया कि इसलिए होगा कि उसके बाद तू जब भी मरेगा तेरी लाश हमेशा के लिए इबरत के निशान के तौर पर महफूज रहेगी, और फिर हम दुनिया को बताएंगे कि ये वो जालिम इंसान था जिसने खुदा से टक्कर ली थी। एक और वजह भी इसको लाश को बचाने की ये नज़र आती है कि अगर ये डूब जाता तो मुमकिन है पानी उतरने के बाद इसकी लाश ढूंढने की कोशिश की जाती, लेकिन इसका बहुत कम इम्कान था, क्योंकि समंदर में डेल्टा के पास ऐसी मछलियां होती हैं जो लाशों को खा जाती हैं बड़ी जल्दी, और फिर लहरें भी बहा के कहीं से कहीं ले जाती हैं। मालूम होता है जब फिरौन डूबने लगा है, जब उसने दुआ की है, तो उसके हवाली मवाली उसके साथी ज़ोर मारते रहे हैं कि किसी तरह उसको बचा लें, और बिलाखिर उसको दुनिया की ज़िंदगी की निजात मिल गई थी। दुआ के मज़मून के लिहाज से आखिरी नतीजा ये निकालना चाहिए कि आखिरी सांस की दुआएं कबूल नहीं हुआ करती, इसलिए तौबा के लिए वो वक्त हुआ करता है जब तौबा के बाद भी एक ज़िंदगी गुजरनी हो। अगर तौबा ऐसे वक्त में हो जबकि इंसान अपने आखिरी वक्त को पहुंच चुका हो तो ऐसी तौबा कबूल नहीं हुआ करती, इसलिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें मग़ज़ूब अलैहिम की तरह उस वक्त तौबा की तौफीक न बख्शे जबकि तौबा के दरवाज़े बंद हो चुके हों, बल्कि ज़िंदगी में तौबा की तौफीक बख्शे, और तौबा की दुआ करते वक्त इन सब बदनसीबों के अंजाम को पेश नज़र रखते हुए हमेशा ये दुआ किया करें कि ऐ खुदा, हम इस वक्त मुखलिस हैं लेकिन तूने हमें बताया है कि बाज़ मग़ज़ूब अलैहिम भी तो मुखलिस थे, तूने हमें बताया है कि बाज़ गुमराह भी तो दुआ करते वक्त मुखलिस थे, इसलिए हम नहीं जानते कि हमारा क्या अंजाम होगा, इसलिए हम तेरे हजूर झुकते हुए आजाना ये अर्ज़ करते हैं कि हमारे इस इखलास को आर्जी न बना देना, उन बदनसीबों में हमें शामिल न करना जिनके वक्ती इखलास के पेश नज़र तूने उनकी इल्तिजाओं को कबूल फरमा लिया लेकिन जब मोहलत दी तो वो दोबारा वैसे ही कामों में पड़ गए, इसलिए हमें ऐसी सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमा जो तेरे हजूर दायमी ठहरे, और जब भी हमसे दोबारा गलती सरजद हो हमें मुजरमों की तरह हमसे सरफ़ नज़र न करना बल्कि इस तरह सरफ़ नज़र फरमाना जिस तरह अपने बंदों पर रहम करते हुए कोई सरफ़ नज़र किया करता है। बस उम्मीद है कि हम जब इस मज़मून को ख़त्म करेंगे तो हमारी अनमता अलहम की दुआओं में एक नई जिला पैदा हो जाएगी, हमें मालूम हो चुका होगा कि इनाम याफ्ता लोगों की दुआएं क्या रंग रखती हैं और मग़ज़ूब अलैहिम की दुआएं क्या रखती हैं, ये दुआ कबूल होती है तो क्यों होती है, वो दुआ कबूल होती है तो क्यों होती है। अल्लाह ताला हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, ऐसी सिरात मुस्तकीम जिस पर हर चंद के शैतान बैठा हुआ है मगर हम उसके शुक्र गुज़ार बंदों की तरह उस पर कदम मारें, और कभी भी शैतान हमारे शुक्र पर हमला न कर सके क्योंकि वही हमारा दिफा है, अगर हम शुक्र से आरी हो गए तो फिर हमारे बचने की कोई उम्मीद नहीं। ऐसी सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए,
जिस पर इनाम याफ्ता बंदे दुआएं करते हुए चलते रहे और बिलाखिर अपनी मुराद को पहुंचे। الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ